आजकल सर्दियाँ चल रही हैं, सर्दियाँ आते के साथ कुछ खांसी, नज़ला, ज़ुकाम की शिकायत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके लिए मैं एक आपके लिए आसान सा नुस्खा लेकर आया हूँ। थोड़ा-सा दालचीनी का टुकड़ा, 8-10 किशमिश के दाने, 2 छोटी इलायची, 2 सियाह मिर्च और 2 लौंगे। इनको मुँह में डाल के चबाना है। आपकी खांसी भी दूर होगी, नज़ला, ज़ुकाम भी और कफ की शिकायत भी दूर होगी। और इसके बहुत से फ़ायदे हैं, लेकिन ख़ास तौर से मैं खांसी और नज़ला, ज़ुकाम के लिए आपके सामने लेकर आया हूँ।